हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। और आज आपको दिखा रहा हूँ ये एलईडी एकाई की एलईडी की अनबॉक्सिंग। तो फ्रेंड्स बने रहे हमारी वीडियो पर और इसकी कर रहे हैं हम अनबॉक्सिंग। ये एकाई की एलईडी है और ये 32 इंच की है और 80 DF 1 mm। और ये आपको देखने मिलेगा 3D HDMI HD CMMCM। तो फ्रेंड्स बने रहे हमारे वीडियो पर और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो हम दिखाते हैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके, देखते हैं MI की अच्छी क्वालिटी की है या ये इसकी क्वालिटी अच्छी है। तो फ्रेंड्स मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो बनाकर, हमारी वीडियो पर बने रहें। आइए करते हैं अनबॉक्सिंग इसकी। तो फ्रेंड वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और जो हमारे चैनल पर पहली बार है वो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हमारी वीडियो को शेयर करना। तो चलते हैं वीडियो की ओर, करते हैं शुरू वीडियो। तो ये एलईडी है, ये एकाई की एलईडी है। देखते हैं इसकी कैसी क्वालिटी है भाई, आइए देखते हैं। तो फ्रेंड्स आइए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इसकी कैसी क्वालिटी है। पूरी लिए मैं फ्रेंड्स ये है एलईडी एकाई की और देखिए इसको HD TV है ये USB मोड। तो देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है भाई, इसको देखते हैं चलाकर। तो पीछे इसके कुछ इस तरह है, इसमें ये आप USB लगा सकते हैं इसमें, और ये आप LED मतलब सेटअप बॉक्स के इसमें केबल्स लगा सकते हैं और कुछ। तो इसको देखते हैं भाई चलाकर कैसी क्वालिटी है इसकी। और ये मेरी LED रखी है MI की, ये MI की LED है और ये एकाई की LED है। तो देखते हैं फ्रेंड्स कौन सी बेटर है, एकाई की LED। तो आप बने रहें हमारी वीडियो पर। तो ये आप पीछे का स्टैंड देख रहे हैं, ये दीवार में लग जाता है ये ये आपको 2 स्टैंड मिल जाते हैं, नीचे स्टैंड लगने के हैं ये। और फ्रेंड्स आपको मिलता है ये रिमोट, ये काफ़ी इसमें आपको बटन दिए गए हैं, इसमें देखिए सारा कुछ। MI का रिमोट ये वाला है और इसका एकाई का ये है